रामायण का वो रहस्य जिसे सिर्फ हवा जानती थी। वनवास के उन शांत दिनों में एक रात ऐसा रहस्य खुला जिसे आज भी कोई समझ नहीं पाया। शाम ढल चुकी थी, अग्नि धीमे धीमे सुलग रही थी और भगवान श्री राम ध्यान में बैठे थे। तभी अचानक आसपास की हवा भारी होने लगी, जैसे पेड़ भी किसी अदृश्य शक्ति से कांप उठे हों। लक्ष्मण तुरंत धनुष संभालकर खड़े हो गए। उसी क्षण एक दिव्य प्रकाश आसमान से उतरता दिखा, ना सफेद ना सुनहरा, बल्कि ऐसा प्रकाश जिसे देखकर आत्मा तक जाग उठे। उस प्रकाश से एक आवाज आई, रघुनंदन, समय आने पर ये रहस्य आपकी विजय का मार्ग बनेगा। लेकिन आवाज किसकी थी? ना देवता की, ना ऋषि की। अचानक वो प्रकाश जमीन को नहीं छूता, बल्कि आकाश में घूमकर सीधा पंचवटी के एक पेड़ में समा गया और अगले ही पल वहां एक चमकदार चिन्ह उभर आया, धनुष जैसा प्रतीक, पर अनजानी लिपि में। सीता जी चकित थीं। स्वामी, ये किसका आशीर्वाद है? श्रीराम बस मुस्कुराए, जैसे वो बहुत कुछ जानकर भी ना बताना चाह रहे हों। और तभी हवा फिर बोली, जब धर्म सबसे बड़े संकट में होगा, ये चिन्ह खुद प्रकट होकर अपना रहस्य खोलेगा। कहा जाता है वही रहस्यमयी चिन्ह श्री राम की लंका विजय में सबसे महत्वपूर्ण संकेत बना, पर आज तक किसी को पता नहीं वो आवाज आखिर थी किसकी। आप हिंदू धर्म और प्रभु श्री राम को मानते हो तो आप हमारी YouTube चैनल को सब्सक्राइब करो और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो। प्रभु श्री राम मर्यादा पुरुषोत्तम आपकी मनोकामना पूरी करेंगे। जय श्री राम।